And his name is John C. साइकिल को बेचेगा क्या? हाँ भाई बेचो। कितना बेच बे? 3000 में भाई। 3000 तो नहीं दे सका। कितना दे बेटा? 2500 दे। हाँ ले चल ठीक। फोन पे मारा ले भाई। ठीक। हाँ चलो भाई मोटरसाइकिल कहाँ रखते हैं यार? अबे 2500 में खरीदे हूँ मैं तो बे। मैं साइकिल तो मोरे भाई वो है यार। पकड़ मारो जो पकड़ ले पहन के लौड़े।